वेलकम माय चैनल अनसेन इस्लाम। आज मैं हूँ भंडारा में और कहते हैं ना कि टैलेंट किसी से छुपता नहीं। तो मैं अपने साइकिल के साथ यहीं पे बैठा हुआ था, कहीं जाना है मुझे। तो ये बन रहा है यहाँ पे मज़ार मुबारक का कुछ चीज़ बन रहा है। तो ये वेल्डिंग कर रहे थे यहाँ पे, मैंने देखा। और कुछ ही देर के बाद इन्होंने जब गुनगुनाना चालू किया तो ऐसा लगा कि मतलब दिल को चाक कर दिया, मतलब दिल में डूब गए। तो मैं इनकी आवाज़ आपको सुनाने की कोशिश कर रहा हूँ और ज़रा दिल थाम के बैठिएगा और दिल थाम के सुनिए इनकी आवाज़, मुतमईन हो जाएंगे। नात तो पुराना है लेकिन अल्फाज अंदाज़ एकदम नया मिलेगा आपको। तो चलिए देखते हैं ये शख्स की ज़ुबानी नात शरीफ। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते, उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। ये हवाले ये हवाले ये हवाले मुझे रुस्वा नहीं होने देते। ये हवाले मुझे रुस्वा नहीं होने देते। मेरे हर ऐब की करते है वो पर्दा पोशी, मेरे हर ऐब की करते है वो पर्दा पोशी। मेरे जुर्मों मेरे जुर्मों का तमाशा नहीं होने देते। मेरे जुर्मों का तमाशा नहीं होने देते। और नात पढ़ता हूँ तो आती है महक तैबा की, नात पढ़ता हूँ तो आती है महक तैबा की। मेरे लहजे को मैला नहीं होने देते। उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते। ये हवाले मुझे रुस्वा नहीं होने देते। मंगते हैं तेरे मंगते सवाली है सवाली, मंगते गए तेरे मंगते सवाली है सवाली। सवाली गए सवाली मंगते गए तेरे मंगते सवाली है सवाली। सवाली गए सवाली ये है दर मस्तान, यहाँ से जाता नहीं कोई खाली। ये है दर मस्तान, यहाँ से जाता नहीं कोई खाली। और ऐसा नवाजा मुझको मेरे मस्तान शाह ने,
मेरे मस्तान शाह ने ऐसा नवाजा मुझको, मेरे मस्तान शाह ने, मेरे मस्तान शाह ने। जब भी मिली है भीख इसी दर से है मिली, जब भी मिली है भीख इसी दर से है मिली। मंगते गए तेरे मंगते सवाली है सवाली, है अदना गुलाम तेरा शहजाद रज़ा, तेरा शहजाद रज़ा है अदना गुलाम तेरा शहजाद रज़ा, तेरा शहजाद रज़ा। कर दो करम सदक़े गौ से जली, कर दो करम सदक़े गौ से जली। मंगते गए तेरे मंगते सवाली गए सवाली, मंगते गए तेरे मंगते सवाली है सवाली।